एक छोटी सी चिड़िया हमेशा जमीन के पास ही उड़ती थी। सामने एक बहुत ऊंचा पेड़ था, लेकिन वो कभी उसकी ऊंचाई तक नहीं गई। उसे डर लगता था कि इतनी ऊंचाई से गिर गई तो क्या होगा। एक दिन आंधी आई, पेड़ की ऊपरी डालियां जोर से हिलने लगी। चिड़िया ने देखा, ऊपर हवा ज्यादा साफ थी और खतरा कम। वो धीरे धीरे ऊपर उड़ती गई और सुरक्षित बैठ गई। चिड़िया ने सीखा, कभी कभी ऊपर जाना ही सबसे सुरक्षित रास्ता होता है।